हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मैं रंजना डोगरा स्वागत करती हूँ आपके अपने एक न्यू ब्लॉग में। तो मेरे आज के दिन की शुरुआत भी हो चुकी है, तो आप ब्लॉग में एंड तक बने रहे। इसलिए कल मैं कोई ब्लॉगिंग नहीं की क्योंकि मेरी तबीयत बुरी तरह से ख़राब हो गई, गला बैठ गया, छाती जाम हो गया। शादियाँ महंगी पड़ गई क्योंकि अब बहुत ही तेज़ जुकाम बुखार हो गया है। हम दोनों माँ बेटियाँ बीमार हो गई। आज भी कुछ ऐसे ही है, फिर सोचा कि नहीं, आज तो ब्लॉगिंग करनी पड़ेगी थोड़ी थोड़ी। आज के मौसम की बात की जाए तो आजकल बिल्कुल नीला नीला आसमान है और बहुत ही अच्छी धूप खिल के आ रही है। आजकल तो धूप बड़ी आराम आराम से आती है, बहुत देर बाद पहुंचती है आजकल हमारे घर के पास। सुबह के नज़ारे। जोई भी बैठ गई अपनी पोजीशन पे। ये लगे जी में पानी देने अब, क्योंकि सब्जी बिल्कुल सूख चुकी है, तो इनमें थोड़ा पानी देते हैं, फिर इसके बाद इसकी निंदाई होगी। नहीं तो देखा मैंने बिल्कुल सूखा हो चुका है। पानी देने के लिए अच्छा है कि अपने आंगन से ही पानी दो, अच्छे से पानी चला जाता फिर। और वहाँ पे मटर भी बीजे है, मटर भी सारी बहुत ही अच्छे से उग के आए हैं, देख सकते हैं आप। यहाँ पे मेरा अचार भी निकल गया। सुबह सुबह खलियारा डाला है और आटा भी लगा दिया। आज बहुत टाइम बाद भटूरे बनेंगे क्योंकि मुझे अचार की पैकिंग करनी है। जिसके भी ऑर्डर आए उनके लिए अचार पैक हो रहा है यहाँ पे सुबह सुबह। तो ये देखो जितना सारा अचार पैक हो चुका है, और इस बारी आधा किलो की पैकिंग भी हुई है कुछ कुछ। रसोई का काम तो मेरा हो गया, अचार भी पैक हो चुका है। अब जाऊंगी मैं ठंडा पानी लाने, ताज़ा पानी लाने। ठंडा तो क्या, आजकल ताज़ा पानी होता हमारे नालों के पास का गर्म, तो हम वो ही पीते हैं क्योंकि जितनी ज़्यादा ठंड होगी उतना वो पानी गर्म होगा। और साथ में लाऊंगी हरी सब्ज़ी, क्योंकि आजकल आज हरी सब्ज़ी और भटूरे खाने का मन हो गया, तो ताज़ा ताज़ा सब्ज़ी भी लाऊंगी खेतों से। तो देखते हैं आरची क्या कर रही है। क्या कर रही है भाई आरची? अच्छी करी यहाँ पे साफ सफाई। ये गुलाब लगा रही क्योंकि हमने शादी में जाने से पहले गुलाब धोए थे, तो आज लग रहे हैं रजाई में गुलाब, क्योंकि हम दोनों ही बीमार हो गए शादी से आने के बाद। आज से करेंगे हम अपना काम शुरू, क्योंकि आज थोड़े ठीक जैसे हो गए। ठीक है आची, मैं जा रही नीचे। बैंगन की सब्ज़ी हमारे आजकल भी लग रही है और बहुत ही अच्छी। अब बैंगन की सब्ज़ी बहुत अच्छी होती है। देखो कितने अच्छे अच्छे बैंगन लगे, गोल गोल बैंगन। अब कीड़े बिल्कुल भी नहीं होते बैंगन में। सकते आप, भाप निकल रही है कि आजकल कितना गर्म होगा हमारा पानी। ऐसे भाप उठ के आ रही है, इतना गर्म है आजकल। जितनी ज़्यादा ठंड होगी उतना ये पानी गर्म होगा। पानी तो भर दिया, अब थोड़ा एक राउंड अपने खेतों की ओर भी देते हैं। बहुत टाइम हो गया खेतों की ओर गए ही नहीं। अभी हमने के चालू भी नहीं निकाले, अब निकालेंगे आराम से। अमरूद ले जाते खाने को घर को, ताज़े ताज़े अमरूद। और अब तो भाई संतरे भी तैयार हो चुके हैं। ये देखो कितनी अच्छी से तैयार होने लगी है, संतरे का पेड़ है। ये देखो थैला भर के ले आई मैं। अब जाके पहुंची मैं सब्जी वाले खेत में। मैं क्या क्या लाई ये मैं आपको घर में दिखाऊंगी। और इस बारी तो मटर की फसल भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। यहाँ से हरी सब्जी उठाते हैं, ताज़ा ताज़ा फ्रेश फ्रेश सरसों। धीरे धीरे चकोतरे भी तैयार होने लगे। ये देखो जी, और साथ ही देखो लौंग को खाने। ये पता नहीं क्यों ने खाए या फिर किसी और चीज़ ने खाए। क्या हाल हो गया, अगर खेतों की ओर ध्यान ना दे तो ऐसी हालत हो जाती है। वाह जी वाह, आज भी आ गई मेरे साथ अब खेत। और वहाँ पे ये हो गए बड़े बड़े। और वहाँ पे देखो ये गुद्दल, ये भी अब धीरे धीरे तैयार होने लगे। जैसे जैसे मौसम चेंज हो रहा है और
फ्रूट भी चेंज हो रहे, अमरूद अब ख़त्म होने वाले। ये देखो अब ये दूसरे फ्रूट तैयार हो रहे। अच्छा इतना बड़ा लौंग सब्जी बनाएंगे या परांठे बनाएंगे। तो ये देखो जी इतना कुछ लेके आ गई मैं, पहला कम पड़ गया। अब आपको दिखाती कि क्या क्या लेके आई मैं। तो ये देखो जी, एक तो मैं घिया लाई, तुमड़ी और बैंगन भी, और फ्रेश अमरूद, और कुछ नींबू, और संतरे का सीज़न भी शुरू हो गया तो संतरे का उद्घाटन भी आज कर दिया। और साथ में लौंग और इतनी सारी हरी मिर्च। अभी के लिए बनेगी ताज़ा ताज़ा फ्रेश हरी सब्जी, सरसों और मूली की सब्जी। मैं आज मैं 4 टाइम की सब्जी लाई है। लाई है मेरी मम्मी जी 4 टाइम की सब्जी लाई है खेत से लाई हूँ। और एक टाइम बनेगी मूली, और एक टाइम लौंग, और एक टाइम बैंगन का भरता, और एक टाइम बनेगी आज की फेवरेट पीले चने और घिया। इसने घिया देखते ही बोल दिया मम्मी जी शाम को पीले चने और घिया बनाएंगे, क्योंकि इसको ये बहुत ज़्यादा पसंद है। पर मुझे तो नहीं पसंद पीले चने के साथ घिया, और इसकी खुशी के लिए खा लूँ इसके साथ साथ। बच्ची के क्या काम लगे, मैं इसको बोली कि सब्जी काट। इसने यहाँ दुकान डाली है झुमके की। ले लो झुमके ले लो, तरह तरह के झुमके ले लो, झुमके ले लो। कहाँ डालेगी तो इतने सारे झुमके, इतनी सारी ज्वेलरी कहाँ यहाँ भी है। ये देखो इसकी यही काम होते, पहनती है नहीं, और सिर्फ चाहिए होते हैं इसको। मजे कर, सब्जी काट में बना रही टूरू काट रही, इनको दो एक बार सेट करने। ये हो जाएगा सेट। आटा भी फूल चुका है अच्छे से। अब बनाते हैं भटूरे गर्मा गर्म। खाना पीना भी बन गया। ये देखो जी हरी सब्जी बन गई लोहे की कढ़ाई में। साथ ही बनाई है मैंने आज सेमियाँ, क्योंकि सेमियाँ खाने का मन हो गया था बहुत टाइम बाद। अब करते हैं गर्मा गर्म लंच। भटूरे भी बनाए हैं, सब्जी भी, थोड़ा मीठा। तो आप लोग भी आ जाओ लंच करने अब हमारे साथ। ये तो किसने क्या लैट्री को लिया यहाँ पे, ये खाना खाने आ ही नहीं रही। मेरे तो लग गया भूख। सफाई कर्मचारी रखना पड़ेगा तेरा नाम, सफाई कर्मचारी है। अगर कहीं सीट खाली हो तो आटे को ऑर्डर दे दीजिए सफाई के लिए। ये डिब्बे में क्या रखूं? तो लग चुका जी लंच आज का। और भटूरे तो आज उतने अच्छे नहीं है, क्योंकि आटा सीजा नहीं अच्छे से। अब ठंड होगी, अब आटा ही नहीं फूलता। यहाँ पे अचार भी आ गया, आज लेके आई अचार। 5 प्रकार का अचार है इसमें, जो खाना वो आप अपनी पसंद से ले सकते हैं। करेला, सेब, आम, नींबू और मिर्ची, और इसमें लहसुन मिक्स, नींबू मिर्ची लहसुन मिक्स, लहसुन का अचार इसमें नीचे दे गया। खाना पीना भी हो गया, अब सेकेंगे धूप। अब बुखार भी आने लगा फिर से, क्योंकि आजकल तबीयत पूरी तरह से ख़राब है। ऐसे जुकाम बुखार बहुत ही ज़्यादा हो गया, छाती जाम होगी। अब करूँगी रेस्ट थोड़ी देर, दवाई खा के। खेतों का काम तो अभी होगा ही नहीं, खेतों को जाएंगे जब पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे, फिर जाएंगे खेत खोदने। आजकल तो खेतों में भी बिल्कुल सूखा हो चुका है, पहले पानी देना पड़ेगा खेतों में, उसके बाद ही करेंगे काम। अभी फ़िलहाल रेस्ट करते हैं, अब मिलते हैं आपको शाम को। नीलम और छोटू अभी आ रहे खेत से, अभी बैठे थे थोड़ी देर गपशप करने। आलू अभी खिला लिए इनको, सब्जी तो साथ ही दे दी। हालत ख़राब होगी तो बहुत तेज बुखार हो गया। जब तक मैं सोई आजी आगे उठाने, मतलब मोमो बनाए हमने। देखो आज ने तरह तरह के मोमो बना रहे, कितने रंग डिजाइन देने।
अच्छा नील मते मोमो बनाने लगे। एक ऐसे, एक तो गोल, 3, एक और 4 तरह। बनाने क्या खाना लगे ऐसा। टेस्टी है ना। तो शाम का टाइम हो चुका है, सूरज भी छिप चुका। जोई पता नहीं किसको भौंक रही है। आज का दिन भी कुछ इस तरह से रहा। बुखार दिन में बहुत ज़्यादा तेज़ हो गया था, हालत ख़राब हुई, खांसी हो रही है बहुत ही ज़्यादा। पूरा दिन भर रेस्ट किया और अब करते हैं फिर से रेस्ट, क्योंकि काम काज तो कुछ कर नहीं रही हूँ। खाना वगैरह अच्छी बनाएगी। मेरी हालत ख़राब हो गई और आज के ब्लॉग को भी रखूँगी। अब इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ब्लॉग भी अच्छा लगा तो अच्छे कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें। बाय बाय।